हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस यूजफुल साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसे यूज करके आप भी अपनी YouTube वीडियोस को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। एंड ये सारे साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री है। इस वीडियो में लाइक कुछ इस टाइप के साउंड इफेक्ट्स आपको मिलने वाले हैं। कहाँ पे डाउनलोड लिंक दिया हुआ है ये मैं आपको सारे साउंड इफेक्ट्स प्ले होने के बाद बताऊंगा। सो वीडियो को एंड तक मिस मत करना। एंड हर साउंड इफेक्ट प्ले होने के वक्त स्क्रीन पे उसका नेम शो होगा। आपको जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए उसका नेम आपको नोट कर लेना है, जिससे डाउनलोड करते वक्त वो साउंड इफेक्ट को ढूंढने में आपके लिए आसान होगा। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।